वैसे वो सर के बना दे रहा ओ अदर सॉस और की होने लगी दो रगट बाबू जानो ना से माशाल्लाह पूरा हो गई टमाटर में वाटर चाहिए अरे किसने ग्राइंड करी मेरी और मैरिनेशन की ये जो देखे दे पर कोई तो मानदा सही ना हज शुक्र वाला द ग्रेट वाजिद अली बुखारी लगन जोलता एक डूब गया मैंने अपना फाइल परसों कल एक डूब अस्सलाम वालेकुम। ये खालिद साहब वाला जी ये चीज़ खोल रहा है, ये देखो दमपोख सजी बहुत इसमें मेहनत हुई है माशाल्लाह। इसको मैं खोलूँगा मगर ये हम जो है ना 2.5 घंटे के बाद खोल रहे हैं क्योंकि ये पहाड़ी इलाका है और पहाड़ी इलाके में थोड़ा सा चीज़ें लेट से गलती है हाई एल्टीट्यूड की वजह से। अभी देखने मैंने अंगारा लगाया हुआ था, ये अंगारा इसलिए मैंने लगाया हुआ था ताकि ऊपर से ये इसको दम मिल सके, कंडेंसेशन का अमल हो सके। मतलब जो ऊपर से बुखार नीचे से बुखारात आते हैं और जब ऊपर से हीट मिल रही होती है तो वो दोबारा कंडेंस होकर नीचे चले जाते हैं। और अब देखते हैं कि किस तरह बना होगा। तुम जिन्हें चलो गाय बस तो जिन्हें दख जिन्हें नहीं मखला और खास का बस आवाज़ ही बसा ओवर तक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माशाल्लाह माशाल्लाह वाओ बिल्कुल सही। देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह। चलो नहीं मीन चलो इसको खोलाएं अंदर।